हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। आज ही हमारे पास डेल का लैपटॉप आया है। ये 17 इंच का लैपटॉप है। इसका मॉडल है 7470। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, ये मशीन आप देखोगे हमारी जो मशीन है, जो डीसी की मशीन है, वो भी हमारी बोल्ट शॉर्ट दिखा रही है, मशीन ऑन नहीं हो रही है। तो वही इसी को चेक कर रहे हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो इसमें खोलने के लिए इसको पूरा हम बाहर निकालेंगे। इसमें हार्ड डिस्क वगैरह, इसमें देखोगे आप दो हार्ड डिस्क लगी होती हैं। 17 इंच की मशीन है तो इसमें दो हार्ड डिस्क हैं। वाईफाई अलग है और इसका आपका एक और जो ईथरनेट वाला है वो अलग होता है। पूरा इसमें सब चीज़ अलग अलग दी हुई है। हैवी मशीन है ये, आप देख रहे हो। इसको हम खोल रहे हैं किस प्रकार ये खुल रही है। तो इसमें हमें इसका मदरबोर्ड रिपेयर करना आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे कि इसका हम मदरबोर्ड कैसे रिपेयर करते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही होगा कि हम आपको इसको खोलते हुए दिखा सकते हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब